आज का हमारा जो टॉपिक है दैट इज इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्शन। अब हमने अभी तक इस चैप्टर में क्या पढ़ लिया, जब ये चैप्टर हमने स्टार्ट किया था तो हमने पढ़ लिया कि इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टर्स कौन से होते हैं और मेटालिक कंडक्टर्स कौन से होते हैं, और बेसिकली कंडक्टर्स क्या होते हैं। कंडक्टर्स वो सब्सटेंसेस हैं जिनमें टेंडेंसी है टू कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है, या वो मूवमेंट ऑफ आयंस की वजह से या वो मूवमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉन्स की वजह से, बट दे कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी। जो कंडक्शन पावर होती है एक किसी भी कंडक्टर की, उसे हम क्या बुलाते हैं, दैट इज नोन एज कंडक्टिविटी, ठीक है। नाउ व्हेन वी टॉकिंग ऑफ इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टर्स, तो इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टर्स में क्या करते हैं हम कि कोई भी एक इलेक्ट्रोलाइट लेते हैं। इलेक्ट्रोलाइट को हमने क्लासिफाई करा था इनटू स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स एंड वीक इलेक्ट्रोलाइट्स। तो हम कोई भी इलेक्ट्रोलाइट लेते हैं और उसमें हम इलेक्ट्रोड्स डिप करते हैं। इलेक्ट्रोड्स डिप करने के बाद हम उसमें करंट पास करते हैं। जब हम लोग देखते हैं कि जो आयन्स हैं वो मोबाइल हो चुके हैं और जो इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन है वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करने लग जाती है, ठीक है। ये जो कंडक्टिविटी होती है इन इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशंस, दैट इज गवर्न्ड बाय अ सेट ऑफ लॉज व्हिच आर नोन एज द ओबेज लॉ, ओबेज लॉज नहीं द ओम्स लॉज, दे ओबे द ओम्स लॉज, ठीक है। सो दे आर नोन एज द, दे आर सेट टू नोन एज ओबेइंग द ओम्स लॉ, तो वो ओम्स लॉ को ओबे करते हैं। तो ओम्स लॉ क्या बोलता है, अकॉर्डिंग टू द ओम्स लॉ the voltage which is passing or which is flowing through a cell that is directly proportional to the current flowing through the cell. So according to Ohm's laws, V that is directly proportional to I, ठीक है, और V that is equal to IR, where R that is going to be resistance to the flow of current, right? So R that is going to be the resistance which is being, or the flow of current which is being obstructed, that is due to resistance, right? Now when we talking over here about resistance, what is, first of all let's define what is Ohm's laws. So Ohm's laws, that may be defined as the strength of current flowing through a conductor, right? आपके notes में दिया हुआ है, strength of current flowing through a conductor is directly proportional to the potential difference. I is directly proportional to V, ठीक है? Applied across the conductor and inversely proportional to the resistance of the conductor. और otherwise हम लोग इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं कि I is directly proportional to V, और I that is equal to V upon R. So current flowing is inversely proportional to resistance, and current flowing that is directly proportional to the voltage applied through the cell. अब कौन कौन से basic terms हम इसमें use करेंगे? The first basic term which we are going to use over here in the Ohm's laws, that is going to be resistance. क्या होता है resistance? Resistance, as I just told you, it is the obstruction to the flow of current. ठीक है, वो resist करता है flow of current को. अब जब हम लोग resistance को define करते हैं, तो resistance may be defined as directly proportional to the length of the wire of the cell and inversely proportional to the area of cross section of the cell. ठीक है, so or we can say that R that is equal to rho L upon A, where rho that is specific resistivity. ठीक है, अब अगर हमको rho को define करना है, तो let's say कि हमने एक cell consider करा जिसमें the value of L that is equal to 1 centimeter and the value of A that is equal to 1 centimeter square. अगर हम इन दोनों की values यहाँ पे लगाएंगे, तो R की value क्या हो जाएगी? R that is going to be equal to rho, right? So how can we define specific conductivity over here? Specific conductivity is the resistance across
a cell which has 1 centimeter distance between the two electrodes and the area is 1 centimeter square. Okay? So this is how we are going to define resistivity. That is, a specific resistance is the resistance between the opposite forces of 1 centimeter cube of a conductor. So where the length jo hum log le rahe hai, wo hum log 1 centimeter le rahe, aur jo area of cross section le rahe hum, that is going to be 1 centimeter square. Now when we are talking of resistance over here, the units of resistance kya hote hain? Units of resistance, that is equal to ohms. Okay, so ohms jo iske unit hai, to rho ki unit kya ho jayegi? Rho is equal to what? R A upon L. Theek hai? Rho ki unit ho gayi ohms, A ki ho gayi centimeter square aur length ki ho gayi centimeter. Therefore, the unit of specific resistance or resistivity, that is going to be equal to ohm centimeter. ठीक है? So this is going to be the unit of resistivity. अब यहाँ पे हम लोग resistance का एक basic unit भी derive करते हैं, जिसको हम SI unit बुलाते हैं. The SI base unit of resistance. कैसे हम उसको derive करेंगे? SI base unit of resistance. SI base unit of resistance के लिए, जैसे हम dimensional analysis में आप physics में करते हो, किसी भी एक चीज की derive करते हो units, so this is going to be जो resistance की हम unit ले रहे हैं, that is going to be a derived unit, right? Now according to the definition which we had just done, हमने बोला कि resistance that is equal to V upon I. Okay, अब unit of resistance is ohm, so we can write this as V upon I, where V that is equal to voltage. So voltage means that this is equal to work done per unit charge. ठीक है? And the unit of I that is going to be ampere, right? Okay. अब यहाँ पे जो work done per unit charge है, इसको हम लिख सकते हैं as work upon charge into A. ठीक है, work क्या होता है? Work that is going to be equal to force into distance. ठीक है, so we are saying over here that work is equal to force into distance, और charge का जो हम लोग unit ले रहे हैं वो बोल रहे हैं work per unit charge. So the unit of charge that can be taken as what? अगर force into distance आ गया, तो unit of charge can be taken as कि per second कितना flow कर रहा है charge, ठीक है? So charge is going to be current flowing in a second. So charge is going to be A into S, ठीक है? और into A आ गया. Force क्या होता है? Mass into acceleration. So ऊपर हमारे पास आ जाएगा mass into acceleration into distance upon A square into S. ये आ गया. Now mass का जो unit होता है, that is going to be kg. Right. So what are we saying? That the unit of mass over here, that is going to be kg. So we are putting the unit of mass kg. Acceleration is velocity upon time. Right? तो इसका unit क्या आ गया? Velocity upon time. Velocity का meters per second और acceleration का meters per second square. ठीक है? So हमने यहाँ पे acceleration का डाल दिया meters per second square into distance. Distance का भी आ जाएगा meter upon ampere square second. ठीक है? अब ये जो second है, ये नीचे आ जाएगा.
या नीचे वाला सेकेंड आप ऊपर ले जाओ, तो हमारे पास फाइनली जो ये यूनिट आ गया दैट इज गोइंग टू बी केजी मीटर स्क्वायर पर सेकेंड क्यूब ए स्क्वायर, और यू कैन राइट दिस एज केजी ए मीटर स्क्वायर पर सेकेंड क्यूब. सो इसको हम लोग क्या बुलाते हैं, सॉरी ए स्क्वायर, इसको हम क्या बुलाते हैं, दिस इज नोन एज द बेस यूनिट ऑफ रेजिस्टेंस. ओके, ऐसा यूनिट पे हम ये लेते हैं एंड 1 kg एम्पियर स्क्वायर मीटर स्क्वायर पर सेकेंड क्यूब दैट इज इक्वल टू 1 ohm. ओके, सो दिस इज हाउ यू कैन डिराइव द बेस यूनिट. हैव यू अंडरस्टूड? अब बेस यूनिट हमारे पास आ गया, रेजिस्टेंस हमने कर लिया कि रेजिस्टेंस का जो यूनिट है दैट इज गोइंग टू बी ओम्स. रेजिस्टिविटी हमने कर ली कि रेजिस्टिविटी का जो यूनिट है दैट इज गोइंग टू बी ओम सेकेंड, राइट? बोलो. हाँ सॉरी, इनवर्स स्क्वायर. सो दिस इज गोइंग टू बी इनवर्स स्क्वायर. ठीक है, नाउ ओवर हियर जब हम लोग नेक्स्ट, एक हमने कर लिया रेजिस्टेंस और हमने कर ली रेजिस्टिविटी. द सेकेंड टर्म विच वी आर गोइंग टू डू ओवर हियर दैट इज गोइंग टू बी कंडक्टेंस. कंडक्टेंस जो है इसको हम लोग डिनोट करते हैं बाय जी, एंड कंडक्टेंस जो है दैट इज अ रेसिप्रोकल ऑफ रेजिस्टेंस. ठीक है, सो जी क्या हुआ, 1/r. सो अगर हम इसके यूनिट देखें तो यूनिट इसकी क्या हो जाएगी, पर ओम, राइट, जिसको हम लोग मो भी बुलाते हैं. ओके, नाउ ओवर हियर लेट्स पुट द वैल्यू ऑफ आर. तो वैल्यू ऑफ आर हमारे पास कितनी आ रही है, दैट इज गोइंग टू बी आर की वैल्यू रो एल अपॉन ए, इनवर्स लेंगे हम इसकी वैल्यू 1/ρ इंटू ए अपॉन एल. अब ये जो 1/ρ हमने लिया है दिस इज नोन एज कापा, एंड वॉट इज कापा, कापा दैट इज द कंडक्टिविटी. ठीक है, सो कापा इंटू ए अपॉन एल, लेट्स डिफाइन कापा ओवर हियर. सो कापा को जब हम डिराइव करेंगे द वैल्यू ऑफ कापा दैट विल बिकम व्हाट, इट विल बिकम जे दैट इज द कंडक्टेंस एल अपॉन ए. नाउ इफ यू टेकिंग एल एज 1 cm एंड एरिया एज 1 cm स्क्वायर देन व्हाट इज गोइंग टू बी द डेफिनेशन ऑफ कापा, इट कैन बी डिफाइंड एज द कंडक्टेंस. Specific conductivity may be defined as the conductance when the length of the wire in a cell that is 1 cm and the area of cross section is going to be 1 cm². ठीक है, so that is what we have, the third term which is known as conductivity. Now when we are talking of units of conductivity, तो kappa क्या है, kappa that is equal to 1/ρ. द यूनिट ऑफ रो जो कि हमने कैलकुलेट करा था दैट वॉज ओम सेंटीमीटर. ठीक है, सो कापा की यूनिट क्या हो गई, 1/ohm, और दैट इज इक्वल टू पर ओम पर सेंटीमीटर और मो पर सेंटीमीटर. अब ये जो पर ओम हम लोग ले रहे हैं इसको हम एक और चीज बुलाते हैं विच इज इक्वल टू वॉट, सीमेंस पर सेंटीमीटर. ठीक है, सो पर ओम जो है दैट इज गोइंग टू बी इक्वल टू सीमेंस पर सेंटीमीटर. तो यूनिट कापा की क्या हो गई, दैट इज गोइंग टू बी सीमेंस पर सेंटीमीटर. जब हम एसआई यूनिट इसकी लेते हैं तो एसआई यूनिट इज गोइंग टू बी सीमेंस पर मीटर. ठीक है, द एसआई यूनिट दैट इज गोइंग टू बी सीमेंस पर मीटर. नाउ व्हेन वी टॉकिंग ऑफ कंडक्टर्स, तो कंडक्टर्स की जो हर एक कंडक्टर की कंडक्टिविटी अलग अलग है. जैसे कि हमने पढ़ा था कि जितनी ज्यादा डिग्री ऑफ डिसोसिएशन होगी उतनी ही उसकी कंडक्टिंग पावर ज्यादा होगी. ठीक है, सो ऑन द बेसिस ऑफ दैट लेट्स जस्ट कंपेयर अ फ्यू सॉल्ट्स ओवर हियर. तो जब हम लोग कुछ सॉल्ट्स लेते हैं, लेट्स टेक अ फ्यू कंडक्टर्स ओवर हियर. वी आर टेकिंग सम मेटल्स फर्स्ट, जैसे हमने ले लिया सोडियम मेटल. तो सोडियम मेटल की जो कंडक्टिविटी होती है जिसको हम स्पेसिफिक कंडक्टेंस भी बुलाते हैं, कंडक्टिविटी ऑफ सोडियम दैट इज गोइंग टू बी 2.1 × 10⁻³ एंड व्हाट इज द यूनिट, सीमेंस पर मीटर.
इस यूनिट में हम लोग सारों के कंडक्टिविटी लिख रहे हैं. उसी तरह से कॉपर की आप देखो तो कॉपर की इज मोर देन दिस 5.9 × 10⁻³, राइट. देन वी गो ऑन टू सिल्वर. सिल्वर की सबसे ज्यादा होती है इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी. Ag has the maximum electrical conductivity, which is 6.2 × 10⁻³. ठीक है. फिर उसके बाद वी हैव दैट ऑफ आयरन. आयरन की इट इज लेस 1 × 10⁻³, राइट. सो दीज आर सम ऑफ द मेटल्स. गोल्ड की भी कंडक्टिविटी काफी ज्यादा है. गोल्ड की कंडक्टिविटी इज 4.5 × 10⁻³. ठीक है. बट वेन वी आर गोइंग टू लाइक मटीरियल्स इंस्टेड ऑफ मेटल्स, जैसे हमने ले लिया फॉर एग्जाम्पल वी हैव टेकन प्योर वाटर. वी हैव ऑलरेडी स्टडीड कि जो प्योर वाटर होता है दैट इज अ नॉन कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी. तो उसको कंडक्शन या कंडक्ट करने के लिए या कंडक्टर बनाने के लिए हम उसके अंदर थोड़ी सी इम्प्योरिटीज डालते. प्योर वाटर की कंडक्टिविटी इज वेरी वेरी लेस, 3.5 × 10⁻⁵. सो इट इज गोइंग टू बी वेरी लेस. पर जब हम लोग इसमें सपोज HCl की सॉल्यूशन बना लें और हम ले रहे हैं 0.1 molar HCl, इट इज सीन दैट द कंडक्टिविटी दैट इज गोइंग टू इंक्रीज. इट बिकम्स इक्वल टू 3.91, राइट. सो इन सबसे हमें क्या पता चल रहा है इन वैल्यू से, कि जितनी ज्यादा कापा की वैल्यू होती है, जितनी ज्यादा कंडक्टिविटी की वैल्यू होती है, उतना ही बेटर वो कंडक्टर होता है. ठीक है. सो दैट इज गोइंग टू बी कि जितनी ज्यादा कंडक्टर्स की वैल्यू कंडक्टिविटी की वैल्यू होगी उतना ही बेटर वो कंडक्टर होगा. तो अगर हम ये वाला डाटा देख रहे हैं तो सिल्वर दैट इज गोइंग टू बी द बेस्ट कंडक्टर एंड आयरन दैट इज गोइंग टू बी द लीस्ट कंडक्टर. हैव यू अंडरस्टूड. नाउ ओवर हियर, नाउ दैट वी हैव डन ऑल ऑफ दीज, वी कम टू अनदर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टर्म व्हिच इज नोन एज द सेल कॉन्स्टेंट. How do we calculate the value of cell constant? So when we taking a cell constant, हमें इसकी वर्ड से पता चल रहा है कि ये हर एक सेल की एक कॉन्स्टेंट वैल्यू होती है. आपने कौन सा इलेक्ट्रोलाइट लिया है उससे इसको फर्क नहीं पड़ता. तो ये एक हर एक सेल की कांस्टेंट वैल्यू होगी जिसे कि हम लोग सेल कांस्टेंट बुलाते हैं. जनरली जो सेल कांस्टेंट होता है इसको हम डिनोट करते हैं बाय जी स्टार. ओके. एंड द वैल्यू ऑफ जी स्टार दैट इज इक्वल टू एल अपॉन ए, राइट. अब अगर हम फॉर्मूला देखें तो देखने से हमें पता चल रहा है कि हमने अगर L की वैल्यू कैलकुलेट कर ली है और एरिया की वैल्यू कैलकुलेट कर ली है तो हम इजीली G स्टार को भी कैलकुलेट कर सकते हैं. बट हम G स्टार को ऐसे कैलकुलेट नहीं करते. दैट इज बिकॉज जो लेंथ होती है दैट इज गोइंग टू बी वेरी स्मॉल. एरिया इज ऑल्सो गोइंग टू बी वेरी स्मॉल फॉर अ सेल. तो जब हम L अपॉन A वाला फॉर्मूला यूज करते हैं तो ये हमें एक एक्यूरेट रिजल्ट नहीं देता. तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि हमको एक सैंपल लेना पड़ता है. जैसे फॉर एग्जांपल हम ले लेते हैं 0.1 molar KCl, राइट. सो ये हमने एक सैंपल ले लिया और इसको 298 में इसकी कंडक्टिविटी मेजर कर लेते हैं. तो जब इसकी कंडक्टिविटी मेजर करते हैं द कंडक्टिविटी दैट कम्स टू 0.0129 सीमेंस पर सेंटीमीटर. ठीक है. एंड लेट्स से द कंडक्टेंस ऑफ द सेल, द कंडक्टेंस ऑफ द सेल दैट इज टेकन एज एक्स. नाउ व्हेन वी हैव टू एक्सपेरिमेंटली कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ जी स्टार, द वैल्यू ऑफ जी स्टार कैन बी कैलकुलेटेड बाय यूजिंग द फॉर्मूला कंडक्टिविटी अपॉन कंडक्टेंस. ठीक है. कंडक्टिविटी की वैल्यू हमने कितनी ले ली, 0.0129
और कंडक्टेंस की वैल्यू हम कैलकुलेट कर सकते हैं एक्सपेरिमेंटली, जाओ जो भी एमामीटर की रीडिंग शो करेगी दैट इज गोइंग टू बी कंडक्टेंस. सो कंडक्टिविटी डिवाइडेड बाय कंडक्टेंस दैट इज गोइंग टू गिव अस द वैल्यू ऑफ जी स्टार. ठीक. अब जब हम लोग यूनिट लेते हैं जी स्टार की, लेंथ की यूनिट हो गई सेंटीमीटर, सेंटीमीटर स्क्वायर, देयरफॉर द यूनिट ऑफ जी स्टार दैट इज गोइंग टू बी पर सेंटीमीटर. ठीक है, दैट इज गोइंग टू बी द यूनिट ऑफ द सेल कॉन्स्टेंट. इज इट क्लियर? सो ऐसे हम कंडक्टिविटी कैलकुलेट करके एंड देन वी कैन कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ जी स्टार. अब हमने दो तीन चीजें यहां पे कर ली, देन व्हाट इज गोइंग टू बी द रिलेशनशिप बिटवीन जी स्टार, रेजिस्टेंस एंड कापा. ये रिलेशनशिप हमें लर्न होनी चाहिए क्योंकि इसी पे हमें न्यूमेरिकल्स आते हैं. ओके, नाउ यू हैव टू रिमेंबर दैट द रिलेशनशिप बिटवीन ऑल दीज थ्री दैट इज इक्वल टू आर के इज इक्वल टू जी स्टार. सो आर के से आप किसी का भी नाम भी याद कर सकते हो ताकि आप वहां पे कंफ्यूज ना हो एग्जाम में. रणबीर कपूर या जो भी, विच एवर यू फील दैट यू कैन रिमेंबर इजिली, उसका आपने नाम याद कर लेना है. आर के दैट इज इक्वल टू जी स्टार, तो उस पर आपको जी स्टार की वैल्यू पता है, एल अपॉन ए होती है. तो अगर क्वेश्चन में आपको जी स्टार डायरेक्टली नहीं दिया हुआ है, एल और ए दिया हुआ है, सो आर के दैट इज गोइंग टू बी एल अपॉन ए. ठीक है, सो दिस इज हाउ वी आर गोइंग टू फाइंड द न्यूमेरिकल्स. Now, numericals we will do just now later, but over here let's go on to two more important terms, one which is known as the molar conductivity and the other one which is known as the equivalent conductivity. Theek hai? Okay, so let's first calculate or find out what do we understand by molar conductivity. जो molar conductivity होती है इसको हम लोग denote करते हैं by lambda m. ठीक है, and the molar conductivity that is defined as the conducting power of all the ions produced by dissolving one mole of an electrolyte in solution. The conducting power of all the ions produced by dissolving one mole of an electrolyte in solution. So it means हम लोग यहाँ पे molarity को consider कर रहे हैं, concentration को consider कर रहे हैं, तो mathematically lambda m that should be equal to kappa upon c. Right? Now over here c that is going to be molar concentration. और c क्या होती है, अगर c की units जो है हम molarity में लेते हैं तो यहाँ पे moles per liter हो गया. तो इसका मतलब हम इसको इस तरह से ले सकते हैं, दैट इज इक्वल टू कापा इंटू 1000 अपॉन मोलारिटी. ठीक है, वेयर मोलारिटी दैट इज गोइंग टू बी टेकन एज द कॉन्सेंट्रेशन. हैव यू अंडरस्टूड? फिर उसके बाद अगर जब हम इसके यूनिट्स कैलकुलेट करते हैं, यूनिट्स ऑफ मोलर कंडक्टेंस, units of molar conductance, what are going to be the units of molar conductance over here, we come back to the formula lambda m that is equal to kappa into 1000 upon molarity. Kappa ki jo units hain that is going to be siemens per centimeter, 1000 yahan pe hum log volume le rahe hain, to volume ki unit hum log kya lenge, centimeter cube, aur centimeter cube kyun ले रहे हैं, बिकॉज हम लीटर को उसे कन्वर्ट कर रहे हैं, तो इसलिए इसकी जो यूनिट आ जाएगी सेंटीमीटर क्यूब पर लीटर. ठीक है, मोलारिटी की यूनिट क्या आ गई, मोल्स पर लीटर, पर लीटर पर लीटर कैंसिल, क्यूब माइनस वन दैट इज इक्वल टू स्क्वायर, सो व्हाट इज गोइंग टू बी द यूनिट, सेंटीमीटर सीमेंस सेंटीमीटर स्क्वायर पर मोल. That is going to be the unit of molar conductivity. Is it clear? All right.
और अगर हमको कैलकुलेट करना है, अगर मीटर स्क्वायर में दिया है तो हमें कन्वर्जन करना है, तो आपने याद रखना है कि 1 सीमेन मीटर स्क्वायर पर मोल को अगर हमको सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना है, दैट इज गोइंग टू बी 10^4 सीमेन सेंटीमीटर स्क्वायर पर मोल. ठीक है, 1 सीमेन मीटर स्क्वायर पर मोल दैट इज इक्वल टू 10^4 सीमेन सेंटीमीटर स्क्वायर पर मोल. एंड वाइस वर्सा अगर आप करोगे तो क्या आ जाएगा, 1 सीमेन सेंटीमीटर स्क्वायर पर मोल दैट इज इक्वल टू 10^-4 सीमेन मीटर स्क्वायर पर मोल. गॉट इट? दीज कन्वर्जन फैक्टर्स प्लीज रिमेंबर, क्योंकि ये आपको आगे यूज होंगे. इज इट क्लियर? सो इलेक्ट्रोलिटिक कंडक्टेंस को हम लोग इक्विवेलेंट कंडक्टेंस में भी एक्सप्रेस करते हैं. जैसे हमने ये मोलर कंडक्टिविटी ली है या मोलर कंडक्टेंस ली है, उसी तरह से हमारे पास इक्विवेलेंट कंडक्टेंस भी होती है. इक्विवेलेंट कंडक्टेंस को हम लेमडा ई के साथ डिनोट करेंगे. ओके, नाउ व्हाट इज द वैल्यू ऑफ लेमडा ई? अब जैसे हमने यहां पे मोलारिटी ली है, यहां पे हमको क्या लेनी पड़ेगी, इक्विवेलेंट कंडक्टेंस व्हिच इज इक्वल टू नॉर्मैलिटी. इक्विवेलेंट कॉन्सेंट्रेशन लेंगे ना, सो दिस विल बिकम इक्वल टू कापा इंटू 1000 अपॉन नॉर्मैलिटी. राइट, यूनिट्स जब हम इसके लेंगे, इसके यूनिट्स हो गए कितने, सीमेन पर सेंटीमीटर. ठीक है, और इसका हो गया सेंटीमीटर क्यूब पर लीटर, और इसका हो गया नॉर्मैलिटी का नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंस पर लीटर. ठीक है, सो दिस इज गोइंग टू बी नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंस पर लीटर. अगेन पर लीटर और पर लीटर कैंसिल, सो व्हाट आर वी गोइंग टू गेट द यूनिट, सीमेंस सेंटीमीटर स्क्वायर पर ग्राम इक्विवेलेंट. सीमेन सेंटीमीटर स्क्वायर पर ग्राम इक्विवेलेंट, दैट इज गोइंग टू बी द यूनिट. ठीक है, सो दिस इज व्हाट वी हैव ओवर हियर, द इलेक्ट्रोलिटिक कंडक्शन. हाउ डू वी कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ जी स्टार, हाउ डू वी कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ कंडक्टेंस, और अब इसके ऊपर बेस्ड है आपके न्यूमेरिकल्स. सो एक जो फॉर्मूला आपको मैंने आपको बताया, जो आपको याद रखना है, दैट इज गोइंग टू बी आर के, दैट इज इक्वल टू जी स्टार. सेकेंड फॉर्मूला जो आपने इस पे याद रखना है, जिसपे आपको क्वेश्चंस आते हैं, दैट इज गोइंग टू बी लेमडा एम. कापा की वैल्यू डायरेक्टली दी होगी या कापा की वैल्यू डायरेक्टली नहीं भी दी होगी, तो इवन देन यू कैन कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ कापा बाय टेकिंग द यूनिट. वो जो रिलेशन हमने किया है आर के इज इक्वल टू जी स्टार, उससे आप कापा की वैल्यू लेके और कापा की वैल्यू को यहाँ पे डालोगे एंड यू कैन कैलकुलेट द मोलर कंडक्टिविटी. सो वी विल डू अ फ्यू क्वेश्चंस नाउ. ओके.